हेलो एवरीवन। तो बारिश इतनी मशहूर चीज़ है ना, जब भी बारिश होता है पकोड़ों का क्रेविंग सबको होने लगता है। तो बहुत सारी चीज़ों के पकोड़े बनाए जाते हैं, लेकिन आज मैं बनाऊंगी मसूर दाल के पकोड़े। तो 1-2 घंटे अच्छे से भीगने के लिए डाल दिया, और जब ये अच्छे से फूल गया उसके बाद मैंने मिक्सी जार में दरदरा सा घुमा लिया, और उसके बाद अब इसको निकाल लेंगे। इसमें डालेंगे भर भर के प्याज और हरी मिर्चें, फिर उसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, उसके बाद सारे स्पाइसेस मसाले, हल्दी मिर्ची धनिया ब्लैक पेपर नमक और अजवाइन इसमें डालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अजवाइन के बिना तो पकोड़े का कोई टेस्ट ही नहीं। उसके बाद अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और अपने मनपसंद शेप में इसका पकोड़े हम छान लेंगे, जो कि बहुत टेस्टी और अच्छा लगता है खाने में। ये जो दरदरा सा दाल रहता है ना, वो तो बहुत ही मज़ेदार लगता है खाने में। तो आप इसके साथ चाय बना सकते हैं अपने पसंद के पकोड़ों के साथ, और इन्जॉय कर सकते हैं मानसून स्पेशल, जो कि बहुत ही यम्मी और क्रिस्पी सा हमारा पकोड़ा बन के तैयार है। आपको अगर ये वीडियो पसंद आएगा तो दाल को पकोड़ा ज़रूर बनाइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाय बाय।